एक शाम हो हमारी समंदर के एक दो उफ्तादा और सुनसान साहिल पर, जहाँ रे इतनी मुलायम हो। केस पर हर कदम का नक्शी एक खूबसूरत दास्तान की तह बैठ जाए। शाम की लाली माई जब नेले पानियों पर झुक रही हो, और समंदर का वसी अफ़ग़ातशी अरहवानी, और सनहरी रंगों की बांसुरी बजा रहा हो। शहर के वो तपते हुए पत्थर पत्थरीले रोए, और रोजमर्रा की थका देने वाली दौड़ धूप साहिल से सैकड़ों मील दूर छूट चकी हो। हवा में नमकीन पानी और समंदरी जलपानी की वो पाकीज़ा महक फैली हो, जो दिमाग के एक खाने से तमाम गहराइयों और सोचों के बोझ को धोकर साफ कर देती हो। परिंदे अपने घोंसलों की तरफ कतारें बना कर लूट रहे हो, और इनके परों की आवाज़ इस्लामत लाही खामोशी में एक अजीब सा रब्त पैदा कर रही हो। हम दोनों इस साहिल पर पाने की आमदो रफ्त की सरहद के बाल कर करीब लंगे पाँव चल रहे हो। समंदर की ठंडी और झागदार लहरें बार बार आकर हमारे कदमों को छुए और अपने साथ साहिल की रेत को थोड़ा सा बहा कर ले जाए। वहाँ ना लफ्जों की कोई जरूरत हो, और न ही जज्बात को साबित करने के लिए किसी तवील गुफ्तगू की बस एक खामोश और गहरा एहसास हो, जो लहरों की हर शाशा के साथ दिल के अंदर तक तरता चला जाए। तुम्हारा साथ और ये लामत नाही साहिल, जिंदगी का ये वो लम्हा हो जहाँ आकर इंसान की तमाम ख्वाहिशें मुकम्मल हो जाती है, और आगे किसी ने मोड़ की तलब बाकी नहीं रहती। जब सूरज समंदर की गहराइयों में मुकम्मल तौर पर गर्क हो जाए, और शफ़क़ की आखिरी सुर्ख लकीर भी आहिस्ता आहिस्ता सियाही में बदलने लगे, तो हम साहिल पर पड़ी एक सोखी हुई लकड़ी के कंधे पर बैठ जाए। हम पास ही पड़ी सूखी शाखों को जमा करके एक छोटी सी आग जलाए, जिसके सुर्ख शाले इस तारीख होते हुए साहिल पर एक गर्म और तहफ़्फ़ुज़ का दायरा खींचते। आग की चचखती हुई आवाजें और लहरों का मुतवातर शोर मिलकर एक ऐसा पस मंजर बना दी, जैसे कायनात खुद हमारे लिए कोई अदास पर सहर अंगीज लोरी गा रही हो। आग की रोशनी तुम्हारे चेहरे के ज़ावियों पर नाच रही हो, और मैं खामोशी से तुम्हारे चेहरे पर
चांद की पहली रोशनी पड़े तो यूं लगे जैसे साहिल से लेकर अफ्क तक चांदी का एक लंबा रास्ता बन गया हो। इस रात की हल्की में हम मिट्टी के प्यालों से उठा हुआ चाय का धुआं देखे और इसकी गर्मी से पतनी सिस्त पड़ती इंगलियों को हरारत दे। कोई एक दूसरे से ये न पूछे कि कल क्या होगा या ये लम्हा कब खत्म होगा, बस इस बाहमी खुरबत और कामिल सुकून का मजा लिया जाए। रात के आखिरी पहर में जब लहरें सरा और तेज हो जाए और हवा में हल्की बढ़ जाए, तो हम इस आग के आखिरी सिलकते हुए कोयलों को खामोशी से तकते रहे। एक शाम हो हमारी समंदर के एक दूर उफ्तादा और सुनसान साहिल पर, जहाँ रेत इतनी मिलाइन हो कि इस पर हर कदम का नक्श एक खूबसूरत दास्तान की तरह बैठ जाए। शाम की लाली माई जब ले ले पानियों पर झुक रही हो और समंदर का वसी अफकातशी अरगवानी और सुनहरे रंगों की बांसुरी बजा रहा हो। शहर के लंबे हुए पत्थर पथरीले रोए और रोजमर्रा की ठिका देने वाली दौड़। एक शाम हो हमारी समंदर के एक दूर उफ्तादा और सुनसान साहिल पर, जहाँ रेत इतनी मिलायम हो कि इस पर हर कदम का नक्श एक खूबसूरत दास्तान की तरह बैठ जाए। शाम की लाली माई जब नीले पानियों पर झुक रही हो और समंदर का वसी आतिशें अरगवानी और सुनहरी रंगों की बांसुरी बजा रहा हो। शहर के वो तपते हुए पत्थर पथरीले रोए और रोजमर्रा की थका देने वाली दौड़, धूप इस साहिल से सैकड़ों मील दूर छूट चुकी हो। हवा में नमकीन पानी और समंदरी जलवानी की वो पाकीज़ा महक फैली हो। जो दिमाग के एक खाने से तमाम गहराइयों और सोचों के बोझ को धोकर साफ कर देती हो। परिंदे अपने घोंसलों की तरफ कतारें बनाकर लौट रहे हो और इनके परों की आवाज इस्लामत नाही खामोशी में एक अजीब सा रब पैदा कर रही हो। हम दोनों इस साहिल पर पानी की आमदो रफ्त की सरहद के बलकल करीब नंगे पाँव चल रहे हो। समंदर की ठंडी और झागदार लहरें बार बार आकर हमारे कदमों को छुई और अपने साथ साहिल की रेत को थोड़ा सा बहा कर ले जाए। वहाँ ना नफ्सों की कोई जरूरत हो और न ही जज्बात को साबित करने के लिए किसी तवील गुफ्तगू की बस एक खामोश और गहरा एहसास
जो लहरों की हर शां के साथ दिल के अंदर तक तरता चला जाए तुम्हारा साथ। और ये लामत नाही साहिल, जिंदगी का ये वो लम्हा हो जहाँ आकर इंसान की तमाम ख्वाहिशी मुकम्मल हो जाती है। और आगे किसी नए मोड़ की तलब बाकी नहीं रहती। जब सूरज समंदर की गहराइयों में मुकम्मल तौर पर गर्क हो जाए और शफक की आखिरी सुर्ख लकीर भी आहिस्ता आहिस्ता सियाही में बदलने लगे। तू हम साहिल पर पड़ी एक सूखी हुई लकड़ी के तने पर बैठ जाएं, हम पास ही पड़ी सोखी शाखों को जमा करके एक छोटी सी आग जलाए। जिसके सुर्ख शैले उस तारीख होते हुए साहिल पर एक गरम और तहफ़्फ़ुज़ का दायरा खींच दे। आग की चटखटी हुई आवाज़ें और लहरों का मुतवातिर शोर मिलकर एक ही ऐसा बस मंजर बना दे जैसे कायनात खुद हमारे। ये कोई आकाश पर सहर अंगीज लोरी गा रही हो, आग की रोशनी तुम्हारे चेहरे के ज़ावियों पर नाच रही हो। और मैं खामोशी से तुम्हारे चेहरे पर उभरते हुए इन रंगों को देखता रहूं। आसमान पर आहिस्ता आहिस्ता सितारे नमूदार होने लगी। और फिर देखते पूरा फलक एक चमकती हुई जादुई चादर की तरह तन जाए। समंदर के शफाफ पानी पल जब चांद की पहली रोशनी पड़ी तो यूं लगे जैसे साहिल से लेकर अब तक चांदे का एक लंबा रास्ता बन गया हो। इस रात की खनकी में हम मिट्टी के प्यालों से उठता हुआ चाय का धुआं देखे और इसकी गर्मी से अपनी सस्त पड़ती इन गलियों को हरारत दे। कोई एक दूसरे से ये ना पूछे कि कल क्या होगा या ये लम्हा कब खत्म होगा। बस इस बाहमी कुर्बत और कामे सुकून का मिज़ाज लिया जाए। रात के आखिरी पहर में जब लहरें जरा और तेज हो जाए और हवा में हल्की बढ़ जाए तू हम इस आग के आखिरी सुलगते हुए कोयलों को खामोशी से तकते रहे। इस खामोश शाम में एक ऐसा गहरा सच छुपा हो जो दुनिया की तमाम किताबों और तमाम पर फलसफों से बड़ा हो। एक ऐसी तवील पाकीज़ा और बेनाशा जिसका कोई इख्तिताम न हो, जिसकी याद इंसान की रूह के साथ हमेशा के लिए जट जाए। और जहाँ हम वक्त की एग से आजाद होकर सर्फ और सर्फ एक दूसरे के मैं जी सके। एक शाम हो हमारी समंदर के एक दो उफ्तादा और सुनसान साहिल पर जहाँ रे इतनी मुलायम हो। केस पर हर कदम का नक्शी एक खूबसूरत दास्तान की तरह बैठ जाए। शाम की लाली माई जब नेले पानियों पर झुक रही हो और समंदर का वसी अफ़क़ातशी अरहवानी और
सनहरी रंगों की बांसुरी बजा रहा हो। शहर के वो टपते हुए पत्थर, पथरीले रोए और रोजमर्रा की थका देने वाली दौड़ धूप साहिल से सैकड़ों मील दूर छूट चकी हो। हवा में नमकीन पानी और समंदरी जलवानी की वो पाकीज़ा महक फैली हो। जो दिमाग के एक खाने से तमाम गहराइयों और सोचों के बोझ को धोकर साफ कर देती हो। परिंदे अपने घोंसलों की तरफ कतारें बना कर लूट रहे हो और इनके परों की आवाज इस्लामत लाही खामोशी में एक अजीब सा रब्त पैदा कर रही हो। हम दोनों इस साहिल पर पाने की आमदो रफ्त की सरहद के बाल कर करीब लंगे पाँव चल रहे हो। समंदर की ठंडी और झागदार लहरें बार बार आकर हमारे कदमों को छुए और अपने साथ साहिल की रेत को थोड़ा सा बहा कर ले जाए। वहाँ ना लफ्जों की कोई जरूरत हो और न ही जज्बात को साबित करने के लिए किसी तवील गुफ्तगू की बस एक खामोश और गहरा एहसास हो जो लहरों की हर शाशा के साथ दिल के अंदर तक तरता चला जाए। तुम्हारा साथ और ये लामत नाही साहिल जिंदगी का ये वो लम्हा हो जहाँ आकर इंसान की तमाम ख्वाहिशें मुकम्मल हो जाती है और आगे किसी ने मोड़ की तलब बाकी नहीं रहती। जब सूरज समंदर की गहराइयों में मुकम्मल तौर पर गर्क हो जाए और शफ़क़ की आखिरी सुर्ख लकीर भी आहिस्ता आहिस्ता सियाही में बदलने लगे तो हम साहिल पर पड़ी एक सोखी हुई लकड़ी के कंधे पर बैठ जाए। हम पास ही पड़ी सूखी शाखों को जमा करके एक छोटी सी आग जलाए जिसके सुर्ख शाले इस तारीख होते हुए साहिल पर एक गर्म और तहफ़्फ़ुज़ का दायरा खींचते आग की चचखती हुई आवाजें और लहरों का मुतवातर शोर मिलकर एक ऐसा पस मंजर बना दी जैसे कायनात खुद हमारे लिए कोई अदास पर सहर अंगीज लोरी गा रही हो। आकी रोशनी तुम्हारे चेहरे के जावियों पर नाच रही हो और मैं खामोशी से तुम्हारे चेहरे पर अभरते हुए इन रंगों को देखता रहूं। आसमान पर आहिस्ता आहिस्ता सितारे नमोदार होने लगी और फिर देखते पूरा फलक एक चमकती हुई जादुई चादर की तरह तन जाए। समंदर के शिफाफ पानी पर जब चांद की पहली रोशनी पड़े यूं लगे जैसे साहिल से लेकर अब तक चांदी का एक लंबा रास्ता बन गया हो। इस रात की हल्की में हम मिट्टी के प्यालों से उठा हुआ चाय का धुआं देख
न पूछे कि कल क्या होगा या ये लम्हा कब खत्म होगा। बस इस बाहमी खुरबत और कामिल सुकून का मजा ले आ जाए। रात के आखिरी पहर में जब लहरें जरा और तेज हो जाए और हवा में हल्की बढ़ जाए, तो हम इस आग के आखिरी सिलकते हुए कोयलों को खामोशी से तकते रहे। एक शाम हो हमारी समंदर के एक दूर उफ्तादा और सुनसान साहिल पर, जहाँ रेत इतनी मिलाइन हो कि इस पर हर कदम का नक्श एक खूबसूरत दास्तान की तरह बैठ जाए। शाम की लाली माई जब ले ले पानियों पर झुक रही हो और समंदर का वसी अफकातशी अरगवानी और सुनहरे रंगों की बांसुरी बजा रहा हो। शहर के लंबे हुए पत्थर पत्थरीले रोए और रोजमर्रा की ठिका देने वाली दौड़। एक शाम हो हमारी समंदर के एक दूर उफ्तादा और सुनसान साहिल पर, जहाँ रेत इतनी मिलायम हो कि इस पर हर कदम का नक्श एक खूबसूरत दास्तान की तरह बैठ जाए। शाम की लाली माई जब नीले पानियों पर झुक रही हो और समंदर का वसी आतिशे अरगवानी और सुनहरी रंगों की बांसुरी बजा रहा हो। शहर के वो तपते हुए पत्थर पत्थरीले रोए और रोजमर्रा की थका देने वाली दौड़, धूप इस साहिल से सैकड़ों मील दूर छूट चुकी हो। हवा में नमकीन पानी और समंदरी जलवानी की वो पाकीज़ा महक फैली हो। जो दिमाग के एक खाने से तमाम गहराइयों और सोचों के बोझ को धोकर साफ कर देती हो। परिंदे अपने घोंसलों की तरफ कतारें बनाकर लौट रहे हो और इनके परों की आवाज इस्लामत नाही खामोशी में एक अजीब सा रब्त पैदा कर रही हो। हम दोनों इस साहिल पर पानी की आमदो रफ्त की सरहद के बलकल करीब नंगे पाँव चल रहे हो। समंदर की ठंडी और झागदार लहरें बार बार आकर हमारे कदमों को छुई और अपने साथ साहिल की रेत को थोड़ा सा बहा कर ले जाए। वहाँ ना नफ्सों की कोई जरूरत हो और न ही जज्बात को साबित करने के लिए किसी तवील गुफ्तगू की बस एक खामोश
के साथ दिल के अंदर तक तरता चला जाए तुम्हारा साथ। और ये लामत ना ही साहिल, जिंदगी का ये वो लम्हा हो जहाँ आकर इंसान की तमाम ख्वाहिशी मुकम्मल हो जाती है। और आगे किसी नए मोड़ की तलब बाकी नहीं रहती। जब सूरज समंदर की गहराइयों में मुकम्मल तौर पर गर्क हो जाए और शफक की आखिरी सुर्ख लकीर भी आहिस्ता आहिस्ता सियाही में बदलने लगे। तू हम साहिल पर पड़ी एक सूखी हुई लकड़ी के तने पर बैठ जाएं, हम पास ही पड़ी सूखी शाखों को जमा करके एक छोटी सी आग जलाई। जिसके सुर्ख शैले उस तारीख होते हुए साहिल पर एक गरम और तहफ़्फ़ुज़ का दायरा खींच दे। आग की चटखटी हुई आवाज़ें और लहरों का मुतवातिर शोर मिलकर एक ही ऐसा बस मंजर बना दें जैसे कायनात खुद हमारे लिए कोई अदास पर सहर अंगीज़ लोरी गा रही हो। आग की रोशनी तुम्हारे चेहरे के ज़ावियों पर नाच रही हो। और मैं खामोशी से तुम्हारे चेहरे पर उभरते हुए इन रंगों को देखता रहूं। आसमान पर आहिस्ता आहिस्ता सितारे नमोदार होने लगी। और फिर देखते ही देखते पूरा फलक एक चमकती हुई जादुई चादर की तरह तन जाए। समंदर के शफाफ पानी पर जब चांद की पहली रोशनी पड़ी तो यूं लगे जैसे साहिल से लेकर अब तक चांदी का एक लंबा रास्ता बन गया हो। इस रात की खनकी में हम मिट्टी के प्यालों से उठता हुआ चाय का धुआं देखे और इसकी गर्मी से अपनी सस्त पड़ती इंगलियों को हरारत दे। कोई एक दूसरे से ये ना पूछे कि कल क्या होगा या ये लम्हा कब खत्म होगा। बस इस बाहमी कुर्बत और कामे सुकून का मिसाल लिया जाए। रात के आखिरी पहर में जब लहरें जरा और तेज हो जाए और हवा में हल्की बढ़ जाए। तू हम इस आग के आखिरी सुलगते हुए कोयलों को खामोशी से तकते रहे। इस खामोश शाम में एक ऐसा गहरा सच छुपा हो जो दुनिया की तमाम किताबों और तमाम पर फलसफों से बड़ा हो। एक ऐसी तवील पाकीज़ा और बेनाशा जिसका कोई इख्तिताम न हो, जिसकी याद इंसान की रूह के साथ हमेशा के लिए जट जाए। और जहाँ हम वक्त की एग से आजाद होकर सर्फ और सर्फ एक दूसरे की मैं जी सकी।